क्या आपने कभी सोचा आखिर हमें हिचकी क्यों आती है? तो देखो, हिचकी का आमतौर पर कारण जल्दी जल्दी खाना या पीना होता है, लेकिन जरूरी नहीं कि ये सिर्फ इसी की वजह से हो। कई बार ये हैवी इमोशंस की वजह से भी हो सकती है, जैसे रोना, हंसना, स्ट्रेस और एक्साइटमेंट। लेकिन हमारी बॉडी में ऐसी क्या एक्टिविटी होती है जिसकी वजह से हमें हिचकी आती है? तो देखो, हिचकी के पीछे सबसे बड़ा कारण आपका डायफ्राम होता है। डायफ्राम हमारी बॉडी में एक मसल होती है जो हमें सांस लेने और छोड़ने में मदद करती है। लेकिन जब इस मसल में कोई दिक्कत होती है तो इसकी वजह से हम झटके से सांस लेते हैं, जिससे ग्लोटिस, जो कि वोकल कॉर्ड्स के बीच का हिस्सा होता है, वो अचानक से बंद हो जाता है, जिसकी वजह से जैसी आवाज आती है।